हसलर पे आपका स्वागत है और आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं कफ रिलीफ के बारे में, जो किस लिए यूज़ किया जाता है। आज हम ये देखेंगे इसका बेनिफिट क्या है, लेने से क्या क्या डिजीज़ दूर होते हैं, क्या क्या बीमारी इससे दूर होती है। हम ये देखेंगे इसके कंटेंट क्या है, इसके इंग्रेडिएंट क्या है, इसको लेना कैसे, ये सारी चीज़ें हम आज इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो चलिए पहले शुरू ही कर देते हैं। बताते हूँ मैं कि इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स क्या है, कंपोजिशंस इसके अंदर क्या क्या यूज़ किए गए हैं। देखिए इसके अंदर सबसे पहले यूज़ किया है वासाका, ठीक है, इसको वासाका कहते हैं। देन तुलसी है, पिपली है, देन उसके बाद सुंठी है, कांताकरी है, कपूर कचरी है, मुलेठी है, पुदीना सत्वा है, मधु है और सिरप का बेस है। ये सारी चीज़ें इसके अंदर यूज़ की गई है जिससे ये कफ रिलीफ बना है। दरअसल ये किस लिए ये सारी चीज़ें इसके अंदर यूज़ की गई है, हम इसको देखते हैं। सबसे पहले इसके अंदर है वसाका, लेकिन सबसे पहले मैं ये देखता हूँ। ये देखिए कफ रिलीफ है। कफ रिलीफ का मतलब होता है ये खांसी से निजात दिलाने के लिए ये इसको बनाया गया है। कफ रिलीफ को इसलिए बनाया गया है क्योंकि ये आपको खांसी से बचाए, ठीक है। तो सबसे पहले हम यही जान लेते हैं कि खांसी जो है ये खांसी होती क्या है और ये आती कैसे है, ठीक है। पहले यही तो जानना ज़रूरी है कि खांसी होती क्या है, क्यों होती है। हमें अगर हमें कुछ चीज़ हो रही है तो पहले वो तो पता होना चाहिए कि क्यों होती है। तो देखो खांसी जो है, हमारा जो एयरवेज रहते हैं, हमारे जो एयरवेज रहता है ना, जहाँ से हम सांस लेते हैं छोड़ते हैं, या गले से जो अपने लंग्स तक जो जाती है एयर, वो एयरवेज हो जाते हैं। जो वे जाता है वहाँ पे वो एयर को जाने का वो एयरवेज रहता है, ठीक है। तो इस एयरवेज में इरिटेशन या किसी प्रकार का कुछ ब्लॉकेज आ जाता है ना, तो हमारी बॉडी उसको डायरेक्टली हटाने के लिए रिफ्लेक्स एक्शन में आ जाती है, ठीक है। सीधा रिफ्लेक्स एक्शन के अंदर आ जाती है हमारी बॉडी उसको हटाने के लिए। खांसी फॉरेन बॉडीज मीन्स जो हमारे क्या कहते हैं, जो हमारे बॉडी का पार्ट नहीं है उसको मैं फॉरेन बॉडीज कहता हूँ। मतलब ये एक क्या कहते हैं साइंटिफिक लैंग्वेज के अंदर, जिसको जो बैक्टीरिया हमारे बॉडी का पार्ट नहीं है, जो जीव हमारे बॉडी का पार्ट नहीं है, लेकिन वो हमारे एयरवेज के अंदर ब्लॉक हो जाते हैं, अटक जाते हैं, ऐसे फॉरेन बॉडीज़ को, ऐसे जीवों को फॉरेन बॉडीज़ कहा जाता है, ठीक है। और ऐसे जो फॉरेन बॉडीज़ हमारे लंग्स के अंदर अटक जाते हैं, हमारे गले के अंदर अटक जाते हैं, ठीक है, उनको हटाने के लिए हमारे बॉडी द्वारा जो एक्शन ली जाती है वो होती है खांसी, ठीक है। खांसी के थ्रू उसको निकालने का काम करता है। देखो जो वायरल खांसी रहती है ना, वो तो अपने आप आती है, अपने आप निकल जाती है। बट जो क्रोनिकल कफ रहता है ना, वो लंबे समय तक चलता है, उसको ट्रीटमेंट सही सॉल्व करना पड़ता है। तो इसके लिए कफ रिलीफ, जो क्रोनिकल खांसी है, जो काफ़ी लंबे समय से आपको है, मान लीजिए 2 हफ्ते, 3 हफ्ते या 8 हफ्ते हो चुके हैं, उसके लिए कफ रिलीफ का निर्माण किया गया है, मतलब बनाया गया है कफ रिलीफ को, कि वो आपको वैसी खांसी से निजात दे, ठीक है। तो अब हम देखते हैं इसके अंदर क्या क्या यूज़ किया है। पहला है वसाका, वासाका कहते हैं, वासाका। अब देखो ये जो वासाका है ये जड़ी बूटी है, और ये सारी चीज़ें हम तो हर्बल वाली यूज़ करते हैं, तो ये भी हर्बल ही होगा। वासाका एक जड़ी बूटी है, ठीक है। इसका इस्तेमाल बहुत पहले समय से किया जा रहा है, मैंने काफ़ी स्टडी की है, इसके ऊपर देखा है, तो इसका इस्तेमाल मुझे बहुत पहले समय से दिख रहा है कि बहुत पहले से किया जाता है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि वासाका में होता क्या है। देखिए वासाका में जो है ना, वो वैसेलिन, क्विनालोजीन, अल्कालॉइड एंड एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑयल मिलता है, ठीक है। इन ऑयल्स के अंदर क्या होता है, बहुत केमिकल्स रहते हैं, अलग अलग तरीके के केमिकल्स हैं। लुटान वो रहता है, लुटोलिन, ट्राइट्रिकोटीन, बीकोट्रेलॉल, देन उसके बाद कैम्पीफेरेरॉल, 3 टाइप का वो रहता है, सोरोफोसाइड, क्यूहाइड्रोवैसिसिन, ऐसा कुछ तो भी है शायद, मैं इसका नाम एक और है इसके अंदर शायद, वैसालोल भी इसके अंदर पाया जाता है। ये केमिकल्स रहते हैं। ये केमिकल जो है ना, वो आपके सर्दी, खांसी, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और अस्थमा की जैसे इलाज के लिए यूज़ किया जाते हैं। ये वाले जो केमिकल्स रहते हैं वो ऑलरेडी वासाका के अंदर पाए जाते हैं। वासाका के अंदर जो अभी मैंने बताया कंपोनेंट्स रहते हैं, वैसेलिन और अल्कलॉइड, इसके अंदर ये केमिकल्स रहते हैं। और ये केमिकल्स आपकी खांसी, सर्दी, क्रोनिक जो ब्रोंकाइटिस रहता है, बड़े लेवल का ब्रोंकाइटिस जिनको होता है, क्रोनिक वाला, ठीक है, उसके लिए, और अस्थमा, एक्जिमा जिसको कहते हैं, उसके लिए भी इसका यूज़ किया जाता है इन केमिकल्स का, ठीक है। ब्रोंकाइटिस अगर आपको बहुत बड़े लेवल पे हुआ है तो भी आप वासाका का यूज़ करके उससे
छुटकारा पा सकते हैं। अगर सांस की प्रॉब्लम है आपको तो उससे भी वसाका आपको हेल्प करेगा वो छुटकारा देने के लिए। ब्लीडिंग गम है, अगर आपके गम से ब्लीडिंग हो रही है तो उसके लिए भी वसाका यूजफुल होता है। ठीक है, ये हुई वसाका की बात। देन नेक्स्ट इसके अंदर क्या था, इसके अंदर है तुलसी। अब देखिए तुलसी की मैं बात करूँ, तुलसी तो सबको पता है कि तुलसी है क्या। देखिए तुलसी को क्वीन ऑफ हर्ब कहा जाता है, रानी कहा जाता है, क्वीन ऑफ हर्ब कहा जाता है। तुलसी के अंदर ना फाइटोकेमिकल सब्सटेंस रहते हैं, जैसे कि ऑलिकोलिक एसिड, अर्सोलिक एसिड, रॉसमोरिनिक एसिड, कार्बोक्लोक एसिड, लिनालूल, अर्गेनोल। ठीक है, इस तरीके के वो सब्सटेंस पाए जाते हैं। तो ये क्या होता है, इनमें ना ये दो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटीज हैं तुलसी के अंदर। तुलसी तो वैसे हम सबको पता है, लेकिन इसके अंदर क्यों ऐड की गई है मैं वो आपको बताता हूँ। खाली तुलसी के बहुत सारे बेनिफिट्स है, लेकिन इसके अंदर क्यों ऐड की गई है मैं वो बता रहा हूँ आपको। तुलसी के अंदर दो इंपॉर्टेंट क्वालिटीज़ है इसके अंदर ऐड होने के, इसके अंदर आने के। पहला तो वो एक एंटी टिश्यू है, मतलब खांसी से राहत देने वाला। एंटी टिश्यू मीन्स जो खांसी से राहत देता है। और दूसरा इम्यूनो मॉड्यूलेटरी मीन्स इम्यूनो सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने वाला, इम्यूनो सिस्टम को बूस्ट करने वाला, आपको होने वाली बीमारी से लड़ने के लिए जो मदद करता है इम्यूनो सिस्टम, उससे स्ट्रॉन्ग बनाने का काम ये इम्यूनो मॉड्यूलेटरी करता है। ठीक है, इसके दो क्वालिटीज़ है तुलसी के। अब देखो तीसरा जो इसके अंदर है, इसमें क्यों यूज़ किए गए मैं इसी के ऊपर बात कर रहा हूँ। वैसे तो ये सारे सब्सटेंस की कंपोजिशंस की बहुत सारी वैल्यू है, बट इसके अंदर क्यों यूज़ किया है मैं वही बता रहा हूँ। पिपली है, पिपली। ठीक है, ये जो पिपली है मैं आपको पिपली के बारे में बताता हूँ। पिपली का जो एशियन नाम है लॉन्ग पेपर है। अब ये लॉन्ग पेपर जैसे ब्लैक पेपर होता है, वो काली मिर्च हम जिसको कहते हैं, वो छोटे छोटे रहती है, गोल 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 गोल। लेकिन ये लॉन्ग पेपर, ये जो पिपली है ये लॉन्ग पेपर रहता है, मतलब लंबी लंबी रहती है। ठीक है, ये लंबी लंबी रहती है और इंडिया के अंदर, हिमालय के अंदर पाई जाती है। जहाँ पर ज़्यादा गर्मी होती है ना, वहाँ पर उस एरिया के अंदर ये ज़्यादा पाई जाती है। क्योंकि और देखो ब्लैक पेपर से इसकी जो क्या बोलते हैं, इसका जो क्वालिटीज़ है वो ज़्यादा है। जैसे कि ये सेंटेड भी थोड़ी सी ज़्यादा है, ये थोड़ी सी उससे हॉट उसकी है, मतलब क्या कहते हैं, अपने आप में थोड़ी सी ज़्यादा गर्म रहती है पिपली। ठीक है, ये पिपली का यूज़ है ना बहुत पुराने समय से किया जा रहा है। आयुर्वेद के अंदर इसका यूज़ टीबी के लिए, ट्यूबरकुलोसिस के लिए किया जाता था, टेटनस के लिए किया जाता था। ठीक है, और कुष्ठ रोग यानी वो रहता है ना, लेप्रोसी के लिए भी इसका यूज़ किया जाता, इसके लेप्रोसी के लिए भी इसका यूज़ किया जाता था ठीक करने के लिए। ठीक है, और इसके गर्मी के कारण क्या होता है, इसके अंदर क्यों यूज़ किया मैं ये बताता हूँ। क्योंकि ये जो है इसके गर्मी के कारण कफ को रिलीफ देता है। कफ को मतलब कफ का जो स्तर रहता है, मतलब जो कफ जो रहता है वो एक स्टिकी रहता है, उसको पिघलाने का काम इसकी गर्मी करती है। तो इसके लिए इसका यूज़ इसके अंदर किया गया है। ठीक है, देन इसके अंदर और एक चीज़ आती है, वो है सुंठी। या देखिए आप देख पा रहे होगे सुंठी, सुंठी। अब ये देखो सुंठी क्या होता है, सुंठी यानी जिंजर। ठीक है, उसको अगर हम हमारी भाषा में बात करें, हमारे लैंग्वेज के अंदर बात करें तो वह है जिंजर। तो कोई ये ब्लॉकेज को हटाने का काम करता है, इससे ज़्यादा तो इसका कुछ यूज़ नहीं है जिंजर का। वो गले को साफ़ करना और आपके एयरवेज को साफ़ करने का काम रहता है। कांताकारी, कांताकारी के बारे में बताना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कांताकारी क्या है, कांताकारी इंडिया के अंदर इंडियन नाइट शेड के नाम से जाना जाता है। ठीक है, कांताकारी अपने एक्सपोरेंट प्रॉपर्टीज के कारण रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जैसे कफ और अस्थमा है ना, कफ और अस्थमा जो रेस्पिरेटरी हमारी प्रॉब्लम रहती है, कफ और अस्थमा, उसको मैनेज करने का काम कांताकारी का ही है। कांताकारी इसको मैनेज करते हैं, मतलब सॉल्व करने का काम करती है। ठीक है, कफ और अस्थमा जो हमारे रेस्पिरेटरी देखो क्या होता है, हमारे रेस्पिरेटरी पैसेज के अंदर से अगर बलगम को निकालना है, हमारे लंग्स में जो बलगम होता है ना उसको रिलीज करने का काम, हमारे रेस्पिरेटरी पैसेज से इसको भेजने का काम, बाहर निकालने का काम कांताकारी का ही है, जो सबसे इम्पोर्टेंट मुझे लगता है। इस पूरे इसके अंदर डाला है वो यही बेनिफिट है। ठीक है, देन इसके अंदर जो आता है वो कचरी कपूर है, कपूर कचरी है, सॉरी कपूर कचरी। कपूर कचरी ये खांसी बुखार में इन्फ्लेमेशन का काम करता है, इन्फ्लेमेशन के लिए इसके अंदर डाला है कि आपको सूजन वूजन ना है उसके लिए। ठीक है, देन इसके अंदर है मधु, या मधु है नहीं मुलेठी है, सॉरी माफ कीजिएगा, मुलेठी है, मुलेठी। अब ये जो मुलेठी है, अब मैं मुलेठी के बारे में बताता हूँ। मुलेठी ये एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज वाला होता है। मुलेठी ना ब्रोनिकल ट्यूब्स में जो वो रहता है ना, इन्फ्लेमेशन होता है हमें
ब्रोनिकल ट्यूब के अंदर, तो उसको कम करने का काम करता है। जब खांसी होती है तो वो होता है इन्फ्लेमेशन होता है ब्रोनिकल ट्यूब के अंदर हमारे, जिससे हमें सांस लेने में थोड़ी दिक्कत जाती है, ठीक है। तो उसको ये कम करने का, इन्फ्लेमेशन को कम करने का काम करता है मुलेटी, ठीक है। और साथ साथ अपना जो बलगम रहता है उसको भी लूज करने का काम करता है, जिससे सांस लेने में आसानी हो जाती है। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ तो इसके अंदर पहले से ही है, जो बैक्टीरिया को जो बैक्टीरिया रहते हैं रेस्पिरेशन इन्फेक्शन में कॉज रहते हैं, मतलब हमें इन्फेक्शन होता है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है, हमें रेस्पिरेशन इन्फेक्शन जिस बैक्टीरिया की वजह से होता है उनको ख़त्म करने का काम भी मुलेठी ही करता है, क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ वाला भी होता है। और देन इसके अंदर क्या चीज़ है, इसके अंदर जो पाया जाता है वो है पुदीना सत्वा, और लास्ट में जो बचा है वो है मधु, मतलब हनी। अब मैं पुदीना सत्वा की बात करता हूँ। पुदीना सत्वा जो है वो मिंट, पुदीना हम जिसको कहते हैं मिंट, ठीक है। इसमें गले और नाक फेफड़े जो रहते हैं ना, इनमें जो गंदगी भरी रहती है, मतलब जो भी भीड़ रहती है उसको हटाने का, साफ़ करने का काम पुदीना का रहता है। क्योंकि आपने देखा होगा हम विक्स, वेपोरब और बहुत सारे ऐसे इनहेलर के अंदर पुदीना का यूज़ होते हुए देखते हैं, क्योंकि वो नाक को साफ, हमारे फेफड़ों, लंग्स को साफ करने का काम करता है पुदीना, ठीक है। इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होते हैं जो बहुत ही बेनिफिशियल है खांसी के अंदर तो बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। हनी था इसमें शायद, हाँ हनी था। अब हनी देखो क्या है, हनी बहुत लंबे समय से यूज़ किया जा रहा है हमारे गले की खराश को दूर करने के लिए, मीन्स सोर थ्रोट जिसको कहते हैं उसको साफ़ करने के लिए हनी का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत लंबे समय से इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। हनी के अंदर क्या है, डेक्स्ट्रोमेथोरोफन होता है, ठीक है, डेक्स्ट्रोमेथोरोफन होता है, जिसके वजह से क्या होता है, हमारा गला साफ होता है, कफ को सप्रेशन होता है, जिससे वो कफ निकल जाता है, ठीक है। अगर ओवरऑल में देखो तो ये सर्दी खांसी के लिए भी लिया जाता है, ठीक है। कफ, अगर आपको थोड़ा सा अस्थमा है तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हो कफ रिलीफ का, ठीक है। लेकिन मैं तो बोलूँगा कि अगर आपको खांसी है तो इसका यूज़ सबसे अच्छा है। आप इसको अगर लेंगे तो आपकी खांसी ऐसे गायब हो जाएगी, ठीक है। इसकी प्राइस अगर आप लेना चाहते हो तो 76 रुपीज़ के अंदर ही आपको मिल जाएगा, और 107 रुपीज़ के अंदर आप इसको सेल कर सकते हो 40% रिटेल प्रॉफिट के साथ, ओके।